सुनो, 1440 में बना एक आविष्कार आज पूरी दुनिया की पढ़ाई की जड़ है। पहले किताबें हाथ से कॉपी होती थी, एक पेज में घंटे, एक किताब में साल लग जाते थे। फिर आया एक जर्मन गोल्डस्मिथ जोहान्स गुटेनबर्ग और उसने कर दिया गेम चेंज। उसने बनाया प्रिंटिंग प्रेस, एक ऐसी मशीन जो इंसानों से 10 गुना तेज पेज छापती थी। और बस ज्ञान अमीरों और चर्च की कैद से निकलकर आम लोगों तक पहुंचने लगा। किताबें सस्ती हुई और आइडियाज आग की तरह फैलने लगे। कुछ ही सालों में जितनी किताबें पूरी मानव इतिहास में नहीं बनी थी, उससे ज्यादा छप चुकी थी। लोग पढ़ने लगे, साइंस आगे बढ़ा और दुनिया बदलने लगी। गुटेनबर्ग ने सिर्फ मशीन नहीं बनाई, उसने मॉडर्न वर्ल्ड ऑन कर दी। एक खोज जिसने पूरी ह्यूमन हिस्ट्री का सिस्टम रीसेट कर दिया। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपनी राय कमेंट में जरूर बताएं। धन्यवाद। अगली वीडियो में मिलते हैं।